सुन्नत है इब्राहिमी है शेरा-ए ईमानी। लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी। ख्वाब था जो आया रब के खलील को, कुर्बान कर रहे हैं वो इस्माइल को। ख्वाब था जो आया रब के खलील को, कुर्बान कर रहे हैं वो इस्माइल को। समझे थे इब्राहिम के ये हुक्म है रब्बानी, हुक्म है रब्बानी। लो आ गई